कि उस राह पर नए थे हम जिस पर वो सालों से चल रहा था, कि उस राह पर नए थे हम जिस पर वो सालों से चल रहा था, कभी इसको कभी उसको तो कभी उसको छल रहा था। और कैसे कोई छोटा सा शायर नज़रअंदाज कर गया उसको, कैसे कोई छोटा सा शायर नज़रअंदाज कर गया उसको, बस यही गम उसको सबसे ज़्यादा खल रहा था, बस यही गम उसको सबसे ज़्यादा खल रहा था। पछता नहीं है ना ये सबको कि, और कहने को तो वो कहता था कि उसे मेरी बात का पता नहीं लगा, कहने को तो वो कहता था कि उसे मेरी बात का पता नहीं लगा, पर शायद उसे मेरी उल्फत का पता नहीं लगा। और मुनासिब था ही मेरे सख्त लहजे के बाद उसका बदल जाना, मुनासिब था ही मेरे सख्त लहजे के बाद उसका बदल जाना, वरना पहले वो भी तो मेरी तरह एक आग में जल रहा था, वरना वो भी तो पहले मेरी तरह एक आग में जल रहा था। और चलो छोड़ो क्या गिला करना उस शख्स का शायर, चलो छोड़ो क्या गिला करना उस शख्स का शायर, जो कभी हमें फ़कत एक लफ्ज़ सुखन से मिल रहा था, जो कभी हमें फ़कत एक लफ्ज़ सुखन से मिल रहा था, उस राह पर नए थे हम जिस पर वो सालों से चल रहा था। बहुत धन्यवाद भैया आपको। एक और क्या है, अपने दिमाग में जो विचार आते हैं वो लिख लेते हैं अपन। तो एक बार लिखा था कि कभी आओ मिलें किसी कैफ़े पर, कभी आओ मिलें किसी कैफ़े पर, कभी आओ बातें करें ढेर सी, कभी आओ बैठें किसी शाम को, कभी आओ देखें कुछ सपने, उन सपनों में मैं हूँ तुम हो और कुछ अपने, ज़्यादा भीड़ नहीं चाहिए, उन सपनों में मैं हूँ तुम हो और कुछ अपने, ऐसे अपने जिनके होने से हमारी खुशियाँ पूस की रात जितनी बड़ी हो जाएं, जैसे अभी रात बड़ी हो रही है अपनी, कि ऐसे अपने जिनके होने से हमारी खुशियाँ पूस की रात जितनी बड़ी हो जाएं, और गम जैसे हमारे गांव की बरसात, बहुत कम होती है, और गम जैसे हमारे गांव की बरसात, जो साल भर में दो चार बार मात्र बरसकर अपने अस्तित्व मात्र का एहसास कराए। और चलो छोड़ो तुम आना नहीं चाहते कोई बात नहीं, कि चलो छोड़ो तुम आना नहीं चाहते कोई बात नहीं, बस एक बार फ़ोन पर ही सही लंबी सी एक बात हो जाए, बस एक बार फ़ोन पर ही सही लंबी सी एक बात हो जाए, फिजिकली ना सही वर्चुअली ही एक मुलाकात हो जाए, फिजिकली ना सही, ऑनलाइन ज़माना है तो फिजिकली ना सही वर्चुअली ही एक मुलाकात हो जाए, हम दिन में शुरू करें बात करना और ख़त्म होते होते रात हो जाए, हम दिन में शुरू करें बातें करना और ख़त्म होते होते रात हो जाए, बातें करें कुछ नई कुछ पुरानी सी, कुछ अपनी सी कुछ बेगानी सी, बातें करें कुछ नई कुछ पुरानी सी, कुछ अपनी सी कुछ बेगानी सी, मैं सुना दूँ तुम्हें कुछ ऐसे लम्हे कि तुम्हारी आँखों से बरसात हो जाए, मैं सुना दूँ तुम्हें कुछ ऐसे लम्हे कि तुम्हारी आँखों से बरसात हो जाए, फ़ोन पर ही सही लंबी सी एक बात हो जाए। रिश्तों के दायरे में सिमट कर रह गए, यादों से तेरी लिपट कर रह गए, कि रिश्तों के दायरे में सिमट कर रह गए, यादों से तेरी लिपट कर रह गए, फ़र्क बस इतना है कि हम दबाए बैठे थे जो राज, तुम आँखों ही आँखों में सब कुछ कह गए, फ़र्क बस इतना है कि हम दबाए बैठे थे जो राज, तुम आँखों ही आँखों में सब कुछ कह गए। और जब वो अंतिम दिन आया तुमसे बिछड़ने का, जब वो अंतिम दिन आया तुमसे बिछड़ने का, मेरा एक सपना था तुमसे लिपटने का, सब कुछ बताने का कुछ ना छिपाने का, मेरा एक सपना था तुमसे लिपटने का, सब कुछ बताने का कुछ ना छिपाने का, मगर तुम्हारी बदनामी के डर से मेरे सारे सपने तुम्हारे आंसुओं में बह गए, मगर तुम्हारी बदनामी के डर से मेरे सारे सपने तुम्हारे आंसुओं में बह गए। यार हम कितने पत्थर दिल थे, सब कुछ सह गए, और मैं चाहता था कि सबको सुनाऊं अपनी पाक कहानी, मैं चाहता था कि सबको सुनाऊं अपनी पाक कहानी, पर इस झूठे समाज के डर से फकत तुम्हें पन्नों पर लिख कर रह गए, रिश्तों के दायरे में सिमट कर रह गए, यादों से तेरी लिपट कर रह गए। अपने दिल के जज्बात लिखता हूँ, गुजरी जो मेरे साथ हर बात लिखता हूँ, कि अपने दिल के जज्बात लिखता हूँ, गुजरी जो मेरे साथ हर बात लिखता हूँ, मैं एक छोटा सा नाकाम शायर हूँ जो बयां ना कर पाया अल्फाज लिखता हूँ, मैं एक छोटा सा नाकाम शायर हूँ जो बयां ना कर पाया अल्फाज लिखता हूँ, और वो मंद हवाएं वो नम आँखें वो झुकी पलकें वो प्यारी बातें, वो मंद हवाएं वो नम आँखें वो झुकी पलकें वो प्यारी बातें, और उन सर्द रातों में हाथों में तेरे मेरा हाथ लिखता हूँ, और उन सर्द रातों में हाथों में तेरे मेरा हाथ लिखता हूँ,
लिखता हूँ तेरे शहर की वो गली वो मकान वो खिड़कियाँ, लिखता हूँ तेरे शहर की वो गली वो मकान वो खिड़कियाँ, और उस गली में हर कदम पर तेरा साथ लिखता हूँ। मैं एक छोटा सा नाकाम शायर हूँ जो बयां ना कर पाया अल्फाज लिखता हूँ। मुझे आया नहीं सच्चाई से परे एक काल्पनिक दुनिया लिखना, एक वफाशुदा शख्स को बेवफा लिखना। मुझे आया नहीं सच्चाई से परे एक काल्पनिक दुनिया लिखना, एक वफाशुदा शख्स को बेवफा लिखना। इसलिए लिखता हूँ खुद को एक मगरूर बदकिस्मत, इसलिए लिखता हूँ खुद को एक मगरूर बदकिस्मत, और रातों को अपनी वीरान लिखता हूँ। मैं एक छोटा सा नाकाम शायर हूँ जो बयां ना कर पाया अल्फाज लिखता हूँ। यार मेरा सब्र टूट रहा है कि यार मेरा सब्र टूट रहा है, मानो कोई बेसकीमती वक्त पीछे छूट रहा है। और ज़्यादा लगाव तो नहीं है मुझे उससे, पर जब देखती है वो मुझे छुप छुप के, यार यकीन मानो ऐसे लगता है जैसे कोई तजुर्बेदार लुटेरा लूट रहा है।